छोटू ये ऐसे नहीं चलेगा, मैं अभी तुम्हारे लिए एक पीवीसी पाइप से ब्रिज बनाकर लाता हूँ। गाइज मैंने इन सबको कटिंग कर लिया और हाँ दोस्तों, छोटू के पास एक भी आरसी कार नहीं था तो मैं उसे देने वाला हूँ ये आरसी कार। और हाँ दोस्तों, जब तक मैं इसे बना रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो गाइज ये बनकर हो गया है रेडी। अब मैं ले जाकर के छोटू को दे देता हूँ। ये लो छोटू अपना मिनी ब्रिज और ये कार।